तो हेलो दोस्तों, आज का ये वीडियो हमारा है शॉर्ट स्प्लेंडर का। इसका हाफ इंजन खुल चुका हैगा। ये कुछ दिन पहले ही काम हुआ है। इसमें डाला हुआ 25 नंबर का पिस्टन, जैसा कि आप देख रहे हैं वीडियो पे। ये देख लीजिए आप, 25 नंबर डाला है पिस्टन। 20 से 25 दिन पहले काम हुआ है। कहीं पर किसी बंदे ने काम किया है इसका, तो ये ऑयल खा गई पूरा। मतलब कि ऑयल गाड़ी में है ही नहीं। तो क्रैंक की चाल वगैरह भी अच्छी है इसकी, और सामान उसका अच्छा हैगा। हेड ब्लॉक यही है अपना सब। इसका ये हेड रहा, इसका हेड भी मतलब कि उतना वो नहीं हैगा। तो फिर भी अपन इसको खोल करके इसके हेड की वॉल ग्राइंडिंग करवा देंगे, और कैम वगैरह चेक कर लेंगे निकाल के इसकी अपन। कैम निकाल के बताते हैं हमको कैसी कैम। हाँ, कैम इसकी अच्छी है। कैम इसकी अच्छी है कि हम इसका सिर्फ हेड के वॉल ग्राइंडिंग करवा देंगे। और आपको फुल वीडियो चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करें, हम पोस्ट करेंगे।